फर्स्ट क्वेश्चन, गेट 2009, गेट 2009, वेरी इजी क्वेश्चन इज दिस. अ ब्लॉक वेट, ब्लॉक वेट इज गिवन, वेट इज गिवन, विच वेट इज गिवन, ब्लॉक वेट गाइस, दिस ब्लॉक वेट इज गिवन 981 न्यूटन, 981 न्यूटन, यानी मास कितना रहेगा इसका? What is mass, guys? In kgs? Divide कर देंगे ना? 9.81 से divide कर देंगे, तो कितना रहेगा? 100. Yes. So there is 981 newton is resisting on horizontal surface. This is horizontal surface, guys. No any inclined surface. There is horizontal surface. The coefficient of friction between block and horizontal surface. This coefficient of friction is given 0.2 and a nu is equals to 0.2. A vertical cable attached to block provides partial support. Vertical cable hai, provide kai ke liye? Partial support ke liye. As shown in figure, a man can pull horizontally. Ek man hai wo pull kar raha hai horizontally with 100 newton. What will be the tension in T? क्योंकि आपका वर्टिकली भी इसको सपोर्ट है. वर्टिकल केबल इट अटैच टू द ब्लॉक. सो गाइज, वर्टिकल केबल अटैच भी है और मैन पुल भी कर रहा है. मैन पुल किस कर रहा है? 100 न्यूटन. What will be the tension in T in Newton in the cable if man just able to move the block to right? What is the condition of able to move? F net is greater than F, मतलब force applied. F max is only F max condition. We are taking this F max condition, limiting condition. Able to move, yani verge of motion अभी होने वाला है. अभी motion अब यानी वो हो सकता है इसमें. तो तब तब के केस में टी क्या है तुम्हारा, आपको वो सबसे पहले देखना पड़ेगा. ओके, तब के केस में टी क्या है वो सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा. अब अपन इसको देखते हैं. सुबह से बहुत वार्म है आज, गरम. ओके, सो गाइस, क्वेश्चन नंबर 1, पेज नंबर 18. दिस ब्लॉक इज गिवन 100 न्यूटन इज पुल फोर्स एंड टी इज फॉर रोप. Cable it attached, rope ni, cable is attached. Then there is a weight and also there is one normal force. And at that same here, one normal force or normal reaction is there. Okay. So, this is the surface. And that surface friction is given 0.2. Okay. So weight 981 newton. Okay. We want to find T. Okay. So guys, firstly, That 100 is nothing but, that 100 is, अभी ये कौन सी कंडीशन है? Fmax कंडीशन में, लिमिटिंग कंडीशन. लिमिटिंग कंडीशन. सो दैट पुल फोर्स इज इक्वल टू नॉर्मल फोर्स.
pull force is equals to normal force. Sorry, not a normal force. This force is equals to that F force, F limiting, is equals to nu into normal. As equals to nu into normal. So summation of horizontal forces is equals to zero. So 100 minus F limiting is equals to zero. So 100 is equals to nu into an R. This is an R. So what is an R? An R is equals to that 100 divided by 0.2. 500. Yes, exactly. 500. 500 Newton. So NR is equals to 500 Newton. Then submission of vertical forces is equals to 0. We get a T. T plus NR minus W is equals to 0. T plus 500 minus 981 is equals to 0. T is equals to 481 Newton. Got it, guys? Samjhe kya? Yes, sir. Just a limiting condition. Okay, limiting condition. Verge of motion abhi hone wala. Verge of motion abhi hone wala. Kab hone wala? Jab aapka n, yani ye jo hai 100 and 1 ho jayega. Body is in motion. Okay, next question. Next question. Again, this question is very easy. Again, second question. A block weight of W1 it is 200 Newton, rest on horizontal surface and supports on top of another block weight 50 Newton. इसका 200 न्यूटन है और इसका 50 न्यूटन है गाइस. ओके, द ब्लॉक W2 अटैच द वर्टिकल वॉल को अटैच्ड इंक्लाइन थ्रू AB केबल से इंक्लाइंड है गाइस एंड AB केबल से इंक्लाइंड है एंड इफ द कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन गाइस हियर इज स्टैटिक फ्रिक्शन इज क्लियरली गिवन यानी दैट इज न्यू एस. Okay, there is nu s at all contacting surface, then the magnitude of horizontal force P applied to the lower block. Horizontal force P applied to the lower block shown in figure. Okay, that will be necessary to cause slip to impend will be again limiting condition. Yani abhi kya hone wala hai, verge of motion hone wala hai. Okay, verge of motion hone wala hai. Again impending condition, so we want to take impending condition. So kya karenge guys, make a free body diagram first. Then we solved. Okay. Okay. So, देखो ये पूरा क्वेश्चन किस तरह सॉल्व करते हैं देख लेते हैं. क्वेश्चन नंबर 2, पेज नंबर 18. Okay, so there is
at two blocks. That is W2. There is W1 attached with AB. Here is tension. Tension force. Why? Because of there is P. So nu s is equals to now. Here is nu s is equals 0.3. W1 is equals to 200 newton. We want to calculate P. Okay. We want to calculate P. So guys, there is a given in between. यहाँ पे आपको क्या देखे है, ये ट्रायंगल इज गिवन गाइस. व्हाट गिवन? 3/4. सो मैं थीटा निकाल सकता ना फिर यहां का. टेन थीटा इज इक्वल टू अपोजिट अपॉन एडजेसेंट. सो थीटा इज इक्वल टू वही देखे है ना. ओके, 4/3. So, वही देखिए, 4/3 is nothing but 3/4. Okay. So theta is equals to tan inverse 3/4. बताओ. 86.87 degree. So now. We make a free body diagram. So that is W2. W1. And that same line and R. रिएक्शन. फिर आप एक काम कर सकते हैं, देर इज एन आर here is two components guys, t sin theta, t cos theta. Okay, so this fb and there is force p force. यहाँ पे फ्रिक्शन ए रोकेंगे, यहाँ पे फ्रिक्शन बी, यहाँ पे फ्रिक्शन ए. अपोज करेगा. सो सबमिशन ऑफ एफएक्स इज इक्वल टू जीरो. अगर करेंगे मैं सबमिशन ऑफ एफएक्स इज इक्वल टू जीरो, सो FB plus FA is equals to P. ऐसे हम लिख सकते हैं. और माइनस P माइनस FB माइनस FA is equals to zero. इधर जाने वाले पॉजिटिव ऑलवेज और इधर जाने वाले नेगेटिव. तो इसको आप क्या कर सकते हैं, P is equals to FB plus
एफ ई दैट इज फ्रिक्शन फोर्स ऑफ बी, क्योंकि इन दोनों बॉडी के बीच में भी कुछ ना कुछ फ्रिक्शन रहेगा और सरफेस एंड दिस बॉडी के बीच में भी फ्रिक्शन रहेगा. सो दैट इज फ्रिक्शन ऑफ बॉडी बी एंड फ्रिक्शन ऑफ बॉडी फ्रिक्शनल फोर्स ऑफ बॉडी ए दैट इज फ्रिक्शनल फोर्स. ओके फ्रिक्शनल फोर्स. सो पी इज इक्वल्स टू P is equals to, अभी आपको तो पता है P is equals to क्या रहेगा, फ्रिक्शन फोर्स क्या रहता है, नॉर्मल फोर्स इनटू द नॉर्मल फोर्स इनटू द न्यू. यस एग्जैक्टली नॉर्मल फोर्स इनटू द न्यू गाइस. सो दैट्स व्हाई न्यू इनटू दैट एन ए प्लस एन बी बाय वी टेकन एन ए एंड एन बी एन आर इज इक्वल्स टू N A plus N B. Okay, normal force about A, normal force about B. Okay, both. That is first. That is first equation. Submission of F I is equals to zero, guys. Submission of F I is equals to zero. ऊपर जाने वाले पॉजिटिव, नीचे आने वाले नेगेटिव, नीचे आने वाले नेगेटिव. सो गाइस देयर इज W2, W2 इज नथिंग बट मैं यहां पे एन बी बोल सकता, दैट एन बी भी ऐसी ही आएगा. ओके सो आई एम टेकिंग ओनली नॉट ओनली W2, मैं सिर्फ और सिर्फ क्या लेना चाहता हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ यही लूंगा W1 के लिए ही लूंगा. तो मेरा क्या आएगा, हियर इज एन बी यानी W2 ना लेते हुए डायरेक्टली दैट W2 इट इज इक्वल्स टू एन बी मैं कंसीडर करता, दैट इज W2 इज नथिंग बट W2, क्योंकि वो नॉर्मल रिएक्शन देगा अपना और यहां पे भी ऐसी एन बी देगा. ओके सो मैं क्या बोलूंगा उसको, एन एन बी बोलूंगा. तो एन ए ऊपर लेके जा रहा, एन ए ऊपर लेके जा रहा. अब यहां पे आप बोलोगे सर यहां पे तो गलत हो गया, यस एग्जैक्टली देर इज रॉन्ग माइनस. ओके देर इज रॉन्ग देर इज माइनस. अब यहां पे प्लस क्यों लिखा, क्योंकि दोनों साइड वही साइड जा रहे हैं इसलिए यहां पे प्लस होगा. ओके सो एन ए माइनस एन बी माइनस डब्ल्यू वन इज इक्वल्स टू जीरो. सो दैट इज सेकंड सेकंड इक्वेशन. तो आप सेकंड इक्वेशन को कुछ इस तरह, अभी ये आपका फ्री बॉडी डायग्राम एफ बी डी फॉर डब्ल्यू वन के लिए हो गया, फ्री बॉडी डायग्राम फॉर डब्ल्यू टू के लिए निकालते. सो डब्ल्यू टू के लिए जब अपन निकालेंगे सो दैट देर इज एफ बी opposite in nature में t cos theta. Why t cos theta here? Because of this is my rope और ये इधर पकड़ के रखेगा तो आपका friction opposite में देगा, that's why friction I wrote here. t sin theta there is W2, there is N B. Okay, N B, N B one, N B upper. So, is free body diagram के लिए अगर हम देख रहे हैं अभी that free body diagram for ये क्या के लिए हो गया, for W1 के लिए हो गया, for W2 के लिए अगर आप देख रहे हैं. Submission of fx is equals to 0. T cos theta is equals to fb. Sir? हाँ बोला. Sir, जब हम ये W2 का FBD बना रहे हैं,
तो अगर इसमें समेशन ऑफ एफ वाई लगाया तो टी साइन थीटा भी आएगा। हाँ तो सर जब ये हम इस पे लगा रहे डब्ल्यू वन पे जब आएगा तो वो सिर्फ डब्ल्यू टू नहीं आएगा ना, टी साइन थीटा वाला भी तो इस पे इफेक्ट नहीं करेगा। आएगा, नहीं आएगा। टी साइन थीटा किस पे आ रहा है गाइस? दो ब्लॉक्स है, एक ब्लॉक दूसरे ब्लॉक के ऊपर सपोर्टेड है। सो टी साइन थीटा किसको पकड़ के रख रहा है? डब्ल्यू टू को पकड़ के रख, डब्ल्यू वन को थोड़ी पकड़ के रख। डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू के बीच में क्या है आपका? आपका एक फ्रिक्शनल फोर्स लगने वाला है, दैट सरफेस है। ओके, सरफेस है। जब आपका ये इधर घस यहाँ जाएगा, तब आपका ये फ्रिक्शन फोर्स आपको अपोज करेगा और ये फ्रिक्शन फोर्स आपको अपोज करेगा। तो आई एम टेकिंग दिस फ्रिक्शन फोर्स दैट इज एफ ए एंड दिस फ्रिक्शन फोर्स दैट इज एफ बी। ओके, एफ बी। व्हाइल दिस ए एंड बी आप ऐसे बोल सकते हैं, दिस ए ए सब ए एंड दिस बी ऐसे आप बोल सकते हैं, तो दैट इज एफ ए एंड एफ बी। लेकिन जब आप इधर लेके जा रहे हैं, तब आपका क्या हो रहा? ये इसके लिए हो रहा, लेकिन यहां पे क्या हो रहा? ये केबल, इट केबल अटैच्ड है डब्ल्यू टू को, डब्ल्यू टू को केबल अटैच्ड है। दैट्स व्हाई योर टी कॉस थीटा इज हियर। जब भी फोर्स आपका ये साइड अज्यूम हो रहा, तो उसके अपोजिट साइड आपका क्या रहेगा? फ्रिक्शन रहेगा। उसके अपोजिट साइड आपका फ्रिक्शन रहेगा, तो अपोजिट साइड इट इज फ्रिक्शन। सो दैट्स व्हाई विल टेकन एफ बी इज हियर, और उसी पे ही क्या आएगा? रोप का टी साइन थीटा आएगा। नीचे नहीं आएगा, नीचे क्यों नहीं आएगा? फिक्स नहीं है। हाँ, इफ इट इज फिक्स, इफ इट इज बोथ बॉडीज आर फिक्स, देयर इज नो फ्रिक्शन बिटवीन दिस टू बॉडीज, देन वी टेकन टी साइन थीटा एंड टी कॉस थीटा इन सबमिशन ऑफ एफ एक्स एंड सबमिशन ऑफ एफ वाई इन दिस बॉडी। बट ये अभी यहां पे आपको कुछ कंडीशन बोला है क्या? नहीं, सपोर्टेड बोला है। इट्स सपोर्टेड ऑन डब्ल्यू डब्ल्यू वन यानी डब्ल्यू टू। सपोर्टेड किस पे है? डब्ल्यू वन पे है। ओके, यानी डब्ल्यू वन किसको सपोर्ट दे रहा है? डब्ल्यू टू को भी सपोर्ट दे रहा है। दैट्स व्हाई डब्ल्यू वन जब सरकेगा, तब दोनों फ्रिक्शन हो गए, यानी यहां पे भी फ्रिक्शन होगा और यहां पे भी फ्रिक्शन होगा। दैट्स व्हाई वी नॉट टेकन टी साइन थीटा। ओके, टी साइन थीटा और टी कॉस थीटा फॉर एफबीडी फॉर डब्ल्यू वन। ओके, नेक्स्ट इट इज सबिशन ऑफ एफेक्ट इज इक्वल टू T cos theta is equals to FB. T cos theta is equals to FB. And next again, सर हाँ बोला। सर ते फ्रिक्शन FB राइटवर्ड कसं लागलं जेव्हा म्हणजे डब्ल्यू वन ब्लॉक मध्ये टी फोर्स राईट साइडला लागत आहे तर फ्रिक्शन लेफ्ट ला आलं तर मग डब्ल्यू ते नाही फ्रिक्शन समजत इज ऑलवेज अपोजिट अपोजिट टू मोशन। ओके, इथे काय मोशन होता है? कुठे कुठे होणार आहे तुझं मोशन? टुवर्ड्स राईट साइड राइट। ओके, या ब्लॉक साइड। हा ब्लॉक तुझा तिथच्या तिथेच थांबणार आहे। का बरं थांबणार आहे? अपोजिट टू द मोशन, मोशन अपोजिट, बट अपोजिट टू अप्लाइड फोर्स ना, अपोजिट टू अप्लाइड फोर्स। दिस इज अप्लाइड फोर्स ना यो। हाँ, अप्लाइड फोर्स है। हाँ, रोकत है ना तुझा टी कॉस थीटा, त्या टी कॉस थीटाच्या तुझा अपोजिट साइडला सवा ना, मग कळलं का? समज हो टी कॉस थीटाच्या तुझ्या अपोजिट साइडला सवा। इथे काय होता? देअर इज पी, पी च्या अपोजिट साइडलाच दोन्ही माझे फ्रिक्शन राहणार। क्लियर? दोनों पी के यानी जो भी अप्लाइड फोर्स है, अप्लाइड फोर्स के अपोजिट में रहेगा। यहाँ पे अप्लाइड फोर्स आपका इधर है, दैट्स व्हाई उसके अपोजिट में ही मैं एफ बी दूंगा। ओके ओके, सबमिशन ऑफ एफ आई इज इक्वल टू जीरो। सो देयर इज टी साइन थीटा, माइनस सॉरी प्लस एन बी माइनस डब्ल्यू टू माइनस डब्ल्यू टू। सो एन बी इज इक्वल टू, एन बी इज इक्वल टू
डब्ल्यू टू एन बी इज इक्वल जीरो, एन बी में अगर मैं उधर लेके गया तो माइनस में हो जाएगा, इसलिए मैं इसको इधर लेके जाता, डब्ल्यू टू माइनस का प्लस में हो गया टी साइन थीटा, टी साइन थीटा, दैट इज फोर्थ इक्वेशन, दैट इज फोर्थ इक्वेशन. अब टी कॉस थीटा इज इक्वल टू, टी कॉस थीटा इज इक्वल टू एफ बी है द थर्ड इक्वेशन थ्री. नाउ अभी चार इक्वेशन अपने पास फ्रॉम थ्री, टी कॉस थीटा इज इक्वल टू एफ बी इज इक्वल टू न्यू इनटू एन बी, और न्यू इनटू एन बी. ओके नाउ देयर इज न्यू इनटू एन बी टी कॉस थीटा, व्हाट इज टी साइन थीटा, टी साइन थीटा मैं ये भी बोल सकता. ओके और वी कैन से दैट टी साइन थीटा एन बी माइनस टी साइन थीटा अगर इधर आ जाएगा या फिर डब्ल्यू मुझे सॉरी टी साइन थीटा इज इक्वल टू डब्ल्यू टू माइनस एन बी. इस तरह भी मैं इसको लिख सकता हूं. सो ये हो गया, देन टी साइन थीटा इज इक्वल टू डब्ल्यू टू माइनस एन बी. सो ये दो अभी अब फ्रॉम थ्री एंड फोर, सो टेक इट टी कॉस थीटा डिवाइड बाय टी साइन थीटा न्यू एन बी डिवाइड बाय डब्ल्यू टू माइनस एन बी. उल्टा भी कर सकते साइन बाय कॉस इट इज टैन, वन बाय टैन भी कर सकते आप. तो ये कैसे आया, थ्री डिवाइड बाय फोर. ओके थ्री डिवाइड बाय फोर, फ्रॉम थ्री डिवाइड बाय फोर से मैं कर सकता, देयर इज थ्री अगेन फोर्थ इक्वेशन. सो थ्री डिवाइड बाय फोर से मैं कर सकता, दैट इज वन बाय tan theta sin by cos, क्योंकि 1 by tan theta, या फिर आप उसको कैंसिल भी कर सकते 1 by tan theta, tan 36 point 87 new into nb, new it is 0.3 NB divided by W2 it is 50 minus NB. What is NB? NB निकल गया, सब निकल जाता है. This. जो भी आंसर आएगा
इसमें से क्या निकाल सकते कॉमन? एनवी इज कॉमन, डायरेक्टली डिवाइड. व्हाट इज एनबी? 46 पॉइंट 40.82 न्यूटन गाइस. सो नॉर्मल रिएक्शन एट बी इज इक्वल टू 40.82. सो इट इज 40.82, देन दिस पी इज इक्वल टू न्यू इनटू एनबी एंड एनए. अभी आपका आपके पास ये भी है. ओके एंड वी वांट टू फाइंड टी. सो फर्स्ट वी वांट टू फाइंड टी. आप टी भी निकाल सकते, टी से आपका ये भी निकल जाता, देन एन ए बी यहाँ पे आपका निकल जाता, एन ए बी आपका यहाँ पे निकल जाता अगर आप यहां से जाते तो. What is Na? Firstly, what is Na? W1 आपको पता है, Nb से Na निकल जाता from 2. What is Na? W2 it is 200 ना? 240.82 from 2. 240.82. Okay. एन ए माइनस 40.82 माइनस डब्ल्यू वन इट इज 200 इज इक्वल टू 0. सो एन ए इज इक्वल टू 240.82 दैट इज न्यूटन फ्रॉम 1. From 1, we can find P, guys. So, P is equal to. Sir, this is plus 1. 50 minus NB. NB could shift. Barabara, plus 1. Paiche. Ke baad divide bada de. Theek hai? Minus, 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 ikade plus 1. Ke baad divide bada. Okay. Answer barabara hai na, pata? No. Ho, sir. Okay, and here is now 0.3 and A it is equals to 240.82 plus NB is equals to 40.82. What is P? That is P seven, max is 7.236 into 10 to the power 3. नहीं सर, 84.5. 84.25. 7 पॉइंट यानी तुमने 30 कर दिया क्या इनटू, या फिर इनटू में कर दिया है? नहीं सर, पॉइंट का प्रॉब्लम था, 84.45 वाला. 84.45. देयर इज पी. 84.45 पी पे आपका ये न्यू यानी एस रहेगा, न्यू एस पे इतना आपका रहेगा और वर्ज ऑफ मोशन पे है यानी दैट इज पी इज इक्वल टू पी मैक्स, पी लिमिटिंग. ओके, पी इज इक्वल टू पी लिमिटिंग पे आपके इतने सारे नॉर्मल रिएक्शंस यानी दिस आर द नॉर्मल रिएक्शंस, एन ए आर आ, एन बी आर आ, दैट एन बी आर आ, तो ये आपके नॉर्मल रिएक्शंस हो रहा है. आप एन ए माइनस एन बी कर दोगे तो डब्ल्यू वन मिल जाएगा. Na1 वन माइनस एन बी कर दोगे तो W1 मिल जाएगा, वो मिलने के होना. ओके, और वो मिल ही रहा. एंड द नेक्स्ट इट इज इक्वल टू, आप टी भी नहीं निकाला आपने, आप टी भी निकाल सकते अभी यहाँ से. टी कैसी रहेगा गाइस? देर इज सेम, एफ बी इज इक्वल टू बी से भी निकाल सकते अपन. ओके, और वी कैन फाइंड समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस दैट फ्रॉम दिस इक्वेशन ऑल्सो वी फाइंड टी इफ इट इज वी वॉन्ट. Okay,
पूछा तो नहीं है ना, या फिर ये इक्वेशन से भी निकाल सकते हैं आप. फ्रॉम दिस इक्वेशन इट इज ऑल्सो, जैसे ये इक्वेशन है, थर्ड इक्वेशन से भी आप टी निकाल सकते. व्हाट इज टी? व्हाट इज टी गाइस? 15.30. 15.30. ओके, 15.30 फ्रॉम 3. T cos 37.36.8 is equals to 0.3 into NV is equals to 40.82. T is equals to 3130. It's okay, no issues. Okay guys, next question. Samajh lana question. Koi problem nahi hai na? Next question guys. Sorry. Okay, this question is very interesting question. Actually, this question asks in, this type of question asks in MPC without Kelsey. छुड़ा के देखो without Kelsey. A prismatic timber of weight 100 newton is 100 newton and length 70 centimeter. So which are the 70 centimeter? This prismatic timber member, it is 70 centimeter. तो उसका जो भी वेट है उसका वेट उसके सेंटर पे एक्ट होगा, इसीलिए उसका 35 यहाँ पे सेंटर पे लिखा है. सर क्वेश्चन नहीं दिख रहा है. ओ ओ ओ वन मिनट. अभी दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 3. हो रहा है शेयर, हो रहा है, हो गया शेयर. ओके अभी दिख रहा है ना. अब प्रिज्मैटिक, हाँ प्रिज्मैटिक टिम्बर वेट 100 न्यूटन. प्रिज्मैटिक टिम्बर वेट इट इज 100 न्यूटन गाइस. 100 न्यूटन प्रिज्मैटिक वेट है. तो प्रिज्मैटिक टिम्बर यानी ये जो है ये टिम्बर है जिसका वेट 100 न्यूटन है और जिसकी लेंथ है 70 सेंटीमीटर. तो ऑब्वियसली उसका वेट जो है उसके सेंटर पे एक्ट होगा. 70 डिवाइड बाई 2 इट इज नथिंग बट 37 पे उसका वेट एक्ट हो रहा. अब यहां पे इज सपोर्टेड हॉरिजॉन्टली बिटवीन टू फिक्स्ड फल्क्रम्स इज नथिंग बट अ रोलर. फल्क्रम्स इज नथिंग बट गाइस रोलर्स, फिक्स रोलर्स. ओके फिक्स रोलर्स. हाउ कैन यू टेल फिक्स रोलर्स? देयर इज नॉट अ फिक्स रोलर्स. फल्क्रम्स यानी एक सर्कुलर टाइप ऑफ सपोर्ट है दोनों जगह उसको. ओके लेकिन ये फिक्स्ड है, ये रोटेट नहीं हो सकता. रोटेट नहीं हो सकते. ए एंड बी, देयर इज ए एंड बी. ए का डिस्टेंस कहां से कहां तक? तो 20 सेंटीमीटर और ये आपका 10 सेंटीमीटर. तो आप बोलेंगे सर ये 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर फ्रॉम वेयर गाइस? 35 से 10 सेंटीमीटर ए है यानी 45 सेंटीमीटर हो गया. यहां से लेके यहां तक का ए का सेंटर का डिस्टेंस कितना हो गया? 45 सेंटीमीटर. एंड बी का डिस्टेंस कितना हो गया? 45 प्लस 20. 45 प्लस 20, हाउ मच? 45 प्लस 20 65 सेंटीमीटर. यानी सिर्फ और सिर्फ यहां से यहां तक 5 सेंटीमीटर बचा. ओके दैट थिकनेस ऑफ दैट मेंबर इट इज 12 सेंटीमीटर. ओके सो इन दोनों के बीच का जो फ्रिक्शन है, दैट फ्रिक्शन इज फ्रिक्शन, द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन टिम्बर एंड ईच फल्क्रम इज नथिंग बट व्हाट गाइस? 1/3 यानी 0.33. ओके ये देखिए, द मैग्नीट्यूड ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्स पी अप्लाइड, मैग्नीट्यूड ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्स पी अप्लाइड एज शोन इन फिगर विल कॉज इंपेंडिंग स्लिप, अगेन इंपेंडिंग स्लिप, एफ मैक्स कंडीशन ऑफ द टिम्बर टू द राइट ईज,
सिंबल टू द राइट इज, यानी राइट में होगा तो इम्पेंडिंग कंडीशन के लिए आपको क्या निकालना है गाइस? वी वांट टू पी, ओके पी फाइंड करना है एट मैक्स के लिए. क्या आप ट्राई कर सकते हैं? बोलो सर, ये दोनों फलक्रम से फिर सिर्फ नॉर्मल रिएक्शन आएगा ना? यस एग्जैक्टली, ओनली नॉर्मल रिएक्शन एंड देयर इज अ फ्रिक्शन. हां फ्रिक्शन भी आएगा, नॉर्मल रिएक्शन विद द फ्रिक्शन. अभी स्टैटिक में है, बाद में मूविंग में हो सकता ना. वन टाइप ऑफ रोलर, देयर इज वन टाइप ऑफ रोलर, तो वो फिक्स रोलर जिसको अपन बोलते हैं ना, यानी आपने बेल्ट देखा क्या? बेल्ट, वेइंग बेल्ट. आप फैक्ट्री में नहीं गए ना? अपने अपनी जो फैक्ट्री है पावर हाउस में नहीं गए ना आप? वहां पे कोयला लाने के लिए बेल्ट रहता, बेल्ट के ऊपर नीचे ऐसी फलक्रम्स लगे रहते हैं, एक्चुअली फिक्स फलक्रम्स. कोण राहते डब्ल्यूसीएल कॉलनी मध्ये? कोण राहता गाइस डब्ल्यूसीएल कॉलनी? एक भी नहीं है क्या यहाँ पे? अरे आप डब्ल्यूसीएल कॉलनी जाते वक्त आपको ऊपर दिखता ना बेल्ट, हाँ सर, है ना? हाँ सर, कन्वेयर बेल्ट. कन्वेयर बेल्ट दिखता आपको, तो कन्वेयर बेल्ट के ऊपर नीचे यानी ये लगे रहते बॉल्स लगे रहते. दैट बॉल्स इज नथिंग बट अ रोलर बॉल्स इज नथिंग बट अ फलक्रम्स, फिक्स फलक्रम्स. यानी वो रोल करेंगे आपके इसको और वो स्टेबल भी रखेंगे, वो फिक्स भी रखेंगे. तो फिक्स कब रखेंगे? जब उसकी जो फ्रिक्वेंसी है, यानी उसका जो ये रहेगा आपका क्या बोलते हैं, आपका फ्रिक्वेंसी नहीं, आपका फ्रिक्शन बिटवीन दैट फलक्रम्स एंड दैट बेल्ट जब आपका फिक्स रहेगा एफ मैक्स तक रहेगा तब वो स्टेबल रहेगा. इट्स ग्रेटर देन एफ मैक्स अगर अपन कर देंगे, उसको घुमाएंगे, पी फोर्स अप्लाइड करेंगे बेल्ट को, तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका घूमते रहेगा. तो एक्चुअली वहां पे बेल्ट बेल्ट कैसे बेल्ट रोटेटिंग से वो घूमेगा. कल अपन ने सर्कुलर क्या देखा, लास्ट टॉपिक देखा ना अपन ने, विच इज अवर लास्ट टॉपिक कल का, बेल्ट वाला. हाँ बेल्ट वाला, बेल्ट फ्रिक्शन वाला. तो एक जगह बेल्ट फ्रिक्शन रहेगा, वो उसको घुमाएगा. फलक्रम का काम रहेगा कि उसको रोटेट होते हुए उसके फ्रिक्शन के साथ रोटेट होने देना उसको, यानी अगर रुक रहा है तो रुकने देना, उसको जा रहा है मूविंग हो रहा है तो मूविंग होने देना. ओके एक स्टेबल रखना ये उसका फलक्रम का काम है. ओके सो हो कर सकते हैं आप सॉल्व? दो मिनट देता मैं.
ओके गाइस सी यू. विदाउट कैल्सी हाँ, विदाउट कैल्सी. सर 50 न्यूटन अलग है, अलग है तो सर P is equals to 50 न्यूटन अलग मग बरोबर है ना, P is equals to 50 न्यूटन करेक्ट आंसर. I'm taking free body diagram guys, okay? Sorry. What is friction? Applied force is here. So friction, that B point, FB is here, that A point, FA is here. FA is here. FB and FA. Okay, dono either side. Agar P either side ja raha hai. Okay. So guys. अब हम यहाँ पे ये अप्लाइड कर सकते हैं, यानी इस वर्ज ऑफ मोशन, यानी कंडीशन कौन सी है, कंडीशन लिमिटिंग कंडीशन. लिमिटिंग कंडीशन में यानी स्टैटिक इक्विलिब्रियम वैलिड है. स्टैटिक इक्विलिब्रियम में अभी ये बॉडी के लिए हम सबमिशन ऑफ एफएक्स एफवाई एंड एमजेड इज इक्वल टू जीरो कर सकते हैं. ओके सो फर्स्टली वी टेकन सबमिशन ऑफ एफएक्स इज इक्वल टू जीरो. पी माइनस एफ बी माइनस एफ ए इज इक्वल टू जीरो गाइस. सो व्हाट इज पी इज इक्वल टू एफ B plus FA or FA plus FB. But what is FA plus FB? P is equals to now. P is equals to nu into NA plus NB. NA plus NB. Or NB plus NA. It's okay. Okay. क्योंकि आपका limiting में क्या रहेगा? Frictional force is equals to nu into normal reaction. Nu into normal reaction. Nu into normal reaction, guys. So, nu into normal reaction. Then what? P is equals to this first equation. Then next, submission of Fi is equals to this. Upar jane wale positive, niche aane wale negative. There is only NA is positive. Minus NB. Minus W is equals to zero. So,
there is second equation. Okay, and then next it is equals to taking moment about A or B. आप कैसे भी निकाल सकते हो. A से अगर निकाला आपने तो क्या हो जाएगा आपका, B is equals to NA, A is equals to NA is equals to zero. Perpendicular distance is zero. So आप directly B find and B find कर सकते हैं in terms of A. लेकिन आपने अगर B से लिया NA, A से अगर लिया तो P और NB this two are unknown. और आपने B से अगर लिया तो only one are unknown and A because of P into perpendicular distance is zero. NB into perpendicular distance is zero. So that's why आपका submission of taking moment कहां से लेना ठीक रहेगा, submission of taking moment आपका B से लेना ठीक रहेगा. Okay, B से लेना ठीक रहेगा. So guys, taking moment about B. Third, taking moment about B is equals to zero. और आपने डायरेक्ट ऐसे लिखा. So taking moment about B. So summation of moment about B is equals to zero. And equating is equals to zero. So clockwise taken positive. Clockwise taken positive. So यहां से अगर मैं अभी moment ले रहा हूं. So whether it is a distance of NA and NB W. NA के लिए 20 centimeters. W के लिए 100 centimeters. Sorry, 30 centimeters. 100 newton के लिए. Anti-clockwise, clockwise. Minus 100. Minus 1. Anti-clockwise. Minus 100 into 30. Minus 100 into 30. Plus NA into 20. Plus NA into 20. NA into 20. That is in centimeter, guys. Okay. Centimeters में ही मैं लिख रहा हूं. Centimeters में ही मैं लिख रहा हूं. Is equal plus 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 what? FA into distance is 12 perpendicular distance is equal to zero. What is FA? Friction force is equal to normal reaction into coefficient of friction. Okay, normal reaction into coefficient of friction. So 100 into 30 plus NA ko NA hi rahne do, 20 NA plus that new into NA into 12. So that new into NA, new, what's new? Coefficient of friction is 1/3. Okay. So 100 NA, that is 20 NA plus 1/3 of 12. NA, 1/3 of 12 NA. That 1/3 is nothing but new. So what is NA? 4 plus 24 divided by 3000 na guys. Without using calci, guys, please. Without using calci. So, ये आपका 24, यानि 24. So, 24 divided by 3000. यानि 3000 divided by 24 अगर कर देंगे हम, तो NA निकल जाएगा मेरा. NA निकल जाएगा 24. तो अभी 3000 आप कैसे divide करोगे 24 से? तो वो तो आपको क्या करना पड़ेगा, आप मैनुअल कैलकुलेशंस, लेबेरियस मैनुअल कैलकुलेशंस. यहां पे क्या हो जाता फिर, आदमी फंस जाता. यहां से क्या होता फिर, फंस जाने से
सामने जाके आपके दो मिनट यहाँ पे वेस्ट हो जाने के बाद जो भी दो मिनट आप दूसरे क्वेश्चन के लिए देने वाले थे एमपीएससी 3 में वो चले गए. ओके सो 24 अगर आपका मैथ्स बहुत अच्छा है देन वी 1 डिवाइड बाय 24 अगेन दैट्स 30 60 मतलब 60 एक जीरो नीचे आएगा फिर 2 जा 48 कर लेंगे 1 अब यहां पे 6 आएगा एक जीरो नीचे सामने हाँ एक ही जीरो लो आप तो फिर एक ही जीरो कर, हाँ फिर 2 जा 48 हाँ हाँ ठीक है 2 जा 48 करेंगे फिर बचेगा 12 2 जा 48 ओके हाँ 48. फिर 12 बचेगा 12 तो डिवाइड बाय ऊपर से लास्ट जीरो एक नीचे तो 120 तो फिर 125 आ जाएगा अब 24 5 जा 120 यस एग्जैक्टली 24 5 जा 120 सो 125 सो Na इज इक्वल्स टू 125 न्यूटन ओके Na इज इक्वल्स टू 125 न्यूटन नाउ Na इज इक्वल्स टू 125 न्यूटन व्हाट इज Nb Nb इज इक्वल्स टू फ्रॉम 2 Na is equals to 125 minus Nb minus 100 is equals to 0. So Nb is equals to 25 from 1 from 1 P is calculated. P is calculated nu into Nb and Na. P is equals to nu, one third of Na plus Nb. Na plus Nb, it is equals to 150. 125 plus 25. 150, 15 divided by 3. Pannas. Yani 5 ho jayega na? And 0, that is 50. That's why we do not use calci. This is MPSC question. मुझे नहीं पता कौन से ईयर का है यहाँ पे देखे नहीं है but it is MPSC question. Okay. तो ये दो मार्क के लिए गाइस MPSC. ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आप सॉल्व कर पाओगे नेक्स्ट क्वेश्चंस भी क्वेश्चन नंबर 4 क्वेश्चन नंबर 4 गाइस ये 2015 सिमिलर क्वेश्चन है पहले क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन का बट यहाँ पे ये देखे नहीं है क्या देखे नहीं है देर इज रोप नो नॉट गिवन फॉर रोप रोप देखे नहीं है मेरे हिसाब से अभी आपने ट्राई करने यानी ट्राई करके देखने को ना अभी आपको कंसेप्ट पता चल गया है सो अभी आपने यहाँ से जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं यानी जो भी क्वेश्चंस है वो ट्राई करके देखने को ना यानी कौन से क्वेश्चंस दिस आर द क्वेश्चंस क्वेश्चन नंबर 4 अब यहाँ पे अगर क्वेश्चन नंबर 4 पे भी हम देखते तो 2 ब्लॉक्स मार्क्स 1 kg बोथ केप्ड ऑन मार्क्स 1 kg आर केप्ड ऑन टेबल टेबल पे है 1/other The friction coefficient of every pair containing 0.3, yani 0.3. The lower block pulled with the with a horizontal F. The maximum value of F for which slips occur between the two blocks is, yani F max nikalna hai. इन बिटवीन द टू यानी एफ बी आपको पूछा है तो वो एफ ही पूछा है सीधा सो व्हाट इज गाइस जीरो और समथिंग एल्स
क्या निकलेगा? मेरे हिसाब से आपने अभी सॉल्व करने को देखने को ना, सभी के सभी क्वेश्चन आपने खुद सॉल्व करने को ना अभी, जिससे आपको आपके कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाए और आप सभी क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ। क्या आएगा गाइस? सिर्फ रोप नहीं है अभी यहां पर। क्वेश्चन नंबर टू के इक्विवेलेंट में ही आएगा। कर सकते हैं ना आप? मेरे हिसाब से कर सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 तक है ना, 14 तक आप ट्राई करके देखो। जो जो नहीं है वो अपन करेंगे ना यहाँ पे, जो जो क्वेश्चन भी आपको नहीं है वो सभी क्वेश्चन अपन यहाँ पे करके देखेंगे। ओके, सो अपन कर लेते गाइस।